एक मतला और एक शेर से आगाज करता हूँ कि काश हमारी वो पहली मुलाकात या आखिरी हो जाती, काश कि हमारी पहली मुलाकात या आखिरी हो जाती, फिर तो मर्ज उठने से पहले ही हमारी दवा हो जाती। उसका मेरे ना होने का दुख एक अलग बात है, उसका मेरे ना होने का दुख एक अलग बात है, मगर थोड़ा सुकून रहता अगर वो भी ताम्र कुमारी रह जाती, अगर हमारी पहली मुलाकात ही आखिरी हो जाती। कुछ एक गज़ल के कुछ अशार देखिएगा कि जब कभी मिलो तो आंखों से काजल उतार देना, जब कभी मिलो तो आंखों से काजल उतार देना, कभी मेरी नज़रों को भी तुम्हारी नज़र उतारने देना। जब कभी मिलो तो आंखों से काजल उतार देना, मेरी नज़रों को भी तुम्हारी नज़र उतारने देना, और स्टेशन को मालूम है तुम नहीं आओगे लेने अब, स्टेशन को मालूम है तुम नहीं आओगे लेने अब, मगर तुम्हारे शहर ना रुके ज़रा उस रेलगाड़ी से भी कह देना, जब कभी मिलो तो आंखों से काजल उतार देना। एक है कि नज़र अच्छी है मेरी मगर सब धुंधला हो जाता है, नज़र अच्छी है मेरी मगर सब धुंधला हो जाता है, मेरी आंखों का फोकस जब तुझ पे हो जाता है, मेरी आंखों का फोकस जब तुझ पे हो जाता है, और मर्ज का इलाज होगा या नहीं ये तो हकीम को पता, मर्ज का इलाज होगा या नहीं ये तो हकीम को पता, मगर लाइन में लगने से नंबर पक्का हो जाता है, मेरी नज़रों का फोकस तुम पे हो जाता है। और एक मोहतरमाओं को नज़र करते हुए कि तुम पोस्ट डालती हो या दाना डालती हो, तुम पोस्ट डालती हो या दाना डालती हो, यहाँ हर कोई कबूतर हो जाता है, मेरी आंखों का फोकस जब तुम पे हो जाता है। एक देखे कि उसकी यादें हैं या जंगल है, उसकी यादें हैं या जंगल है, रास्ते सारे मालूम है फिर भी अंदर हैं, उसकी यादें हैं या जंगल हैं, रास्ते सारे मालूम हैं फिर भी अंदर हैं, एक बरस से उसकी गिरफ्त में रहने पर लगता है, एक बरस से उसकी गिरफ्त में रहने पर लगता है कि खुले आसमान से तो उसका पिंजरा बेहतर है, उसकी यादें हैं या जंगल है। एक जब जख्म दर्द की जगह आपको सुकून देने लग जाएं, तब का ये शेर देखिए कि हम तुझे अब गुनगुनाने लगे हैं, गुनगुनाने लगे हैं, तेरे दिए जख्मों से भी सुराने लगे हैं, हम तुझे अब गुनगुनाने लगे हैं, तेरे दिए जख्मों से भी सुराने लगे हैं, और महफिल में किसी ने बेवफा कहा, महफिल में किसी ने बस बेवफा कहा, हम उठे और बस तुझे सुनाने लगे हैं, हम तुझे अब गुनगुनाने लगे हैं। और देखिए कि गर किसी को उससे राबता करना हो तो, गर किसी को उससे राबता करना हो तो, वो मेरे शेरों पर वाह नहीं बेवफा कहे, गर किसी को उससे राबता करना हो तो। एक होता है कि मुझे तुमसे इतना प्यार है, मुझे तुमसे बहुत प्यार है, मुझे तुमसे कितना प्यार है, तो प्यार कितना होना चाहिए इसके लिए छोटी सी एक शेर देखिए कि प्यार अंजनी में संभले जल जितना होना चाहिए, प्यार अंजनी में संभले जल जितना होना चाहिए, एक की प्यास बुझे काफी है समंदर नहीं होना चाहिए, और तुम बदन को बदन समझो ये कोई चादर तो नहीं, तुम बदन को बदन समझो ये कोई चादर तो नहीं, मिलने की जगह मिलना हो बिस्तर नहीं होना चाहिए, प्यार अंजनी में संभले जल जितना होना चाहिए। एक है कि तुम्हारी पसंद का कोई भी रंग चढ़ सकता था, तुम्हारी पसंद का कोई भी रंग चढ़ सकता था, मैंने इसलिए भी दीवारों का रंग सफेद रखा था, तुम्हारी पसंद का कोई भी रंग चढ़ सकता था, मैंने इसलिए भी दीवारों का रंग सफेद रखा था, तुम्हें फूल नहीं क्षमा मानकर खुद को जलाया था, तुम्हें फूल नहीं क्षमा मानकर खुद को जलाया था, वरना तो भवरे के लिए पूरा बगीचा रखा था।
एक दो शेर के साथ अपनी जगह लेता हूँ कि मेरा घर जल्द ही मैखाना हो जाएगा, मेरा घर जल्द ही मैखाना हो जाएगा, घर उसकी यादों का सिलसिला यूं ही बदस्तूर चलता जाएगा, मेरा घर जल्द ही मैखाना हो जाएगा, घर उसकी यादों का सिलसिला यूं ही बदस्तूर चलता जाएगा। पहले घर आने पर खाना पूछा जाता था, पहले घर आने पर खाना पूछा जाता था, फिर घर आने पर खाने से पहले चकना पूछा जाएगा, मेरा घर जल्द ही मैखाना हो जाएगा। और एक देखिए कि मैं आखिरी शख्स था जिसको उसने बर्बाद करा, मैं आखिरी शख्स था जिसको उसने बर्बाद करा, फिर काफी बद्दुआएं लगी और उसका निकाह हुआ, मैं आखिरी शख्स था जिसको उसने बर्बाद करा, फिर काफी बद्दुआएं लगी और उसका निकाह हुआ, इस कदर नोचा था उस चुड़ैल ने जिस्म मेरा, इस कदर नोचा था उस चुड़ैल ने जिस्म मेरा, कि कितने ही जिस्म लगे मगर वो जख्म ना भरा। अब एक आखिरी शेर संदीप साहब को नजर करते हुए, मुझे जिंदगी में रंग भरने का हर नायाब तरीका आता है, मुझे जिंदगी में रंग भरने का हर नायाब तरीका आता है, कभी गम हो तो बता देना, कभी गम हो तो बता देना, मुझे जाम बराबर भरना आता है, मुझे जिंदगी में रंग भरने का हर नायाब तरीका आता है। धन्यवाद।